जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल फौजी यूट्यूब गुरुजी में। मैं सुभाष चंद्र जोशी आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, कल CHSL 2020 का टायर 2 का रिज़ल्ट आ चुका है, जिसमें आपको टाइपिंग के लिए क्वालिफाइड कैंडिडेट्स का कट ऑफ और लिस्ट SSC ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। SSC के अब रिज़ल्ट बहुत फटाफट आ रहे हैं विद द टाइम। जो CHSL 2019 का फाइनल रिज़ल्ट आ चुका है, डिपार्टमेंट एलोकेशन हो चुके हैं। अब उसमें डिपार्टमेंट में जब डोजियर SSC भेजेगा तो उसके बाद अब डिपार्टमेंट की कार्रवाई स्टार्ट हो जाएगी। 2019 के CHSL का अब SSC के पास सिर्फ डोजियर भेजने का टास्क रह चुका है। अब 2020 का CHSL का टायर 2 का रिज़ल्ट जब कल डिक्लेयर हो चुका है, तो इसमें थोड़ा सा इसमें बात कर लेते हैं कि कितनी कितनी कट ऑफ किस किस कैटेगरी की गई है। तो कट ऑफ जो है EWS की 181.92, SC की 178 पॉइंट, ST की 174 पॉइंट, ESM की 128, OH की 165, HH की 121, OBC की 199, VH की 162, अदर PWD की 98 और अनरिजर्व कैटेगरी की 209.54686 कट ऑफ गई है। तो कट ऑफ इस बार 2019 से कुछ कम गई है। इस टायर 2 में जो क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उनका नंबर है 28133। 28,133 कैंडिडेट्स ने टायर 2 क्वालिफाइड कर लिया है, जो अब 1 जुलाई को होने वाले स्किल टेस्ट टाइपिंग के लिए बैठेंगे। इस रिज़ल्ट में जो जनरल कैटेगरी में क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उसमें 1732 EWS, 614 SC, 195 ST, 5 ESM, 31 OH, 1 HH, 5231 OBC एंड 37 VS कैंडिडेट जो हैं UR कैटेगरी में क्वालिफाइड हुए हैं। अब जो DEO के DST के लिए क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उनकी कट ऑफ इस प्रकार गई है। EWS की 243, SC की 225, ST की 216, ESM की 190, OBC की 252 एंड UR की 260। तो आपको ये देखना है कि DEO की कट ऑफ काफ़ी हाई गई है। तो इसमें टोटल कैंडिडेट हैं 374। तो जो मोर देन DEO की वैकेंसी होंगे तो वो कैंडिडेट फिर अपना LDC और PASA के वैकेंसी में शिफ्ट हो जाएंगे। तो 1 जुलाई को टाइपिंग टेस्ट है। आज 14 मई हो चुकी है। तो 14 मई से 1 जुलाई तक अगर आपने पहले कुछ भी थोड़ा बहुत टाइपिंग किया हुआ है तो आप अभी से भी अगर अपना रेगुलर 1 घंटा सुबह, 1 घंटा दोपहर और 1 घंटा शाम को देते हैं तो आप बहुत आसानी से 1 जुलाई को टाइपिंग टेस्ट पास हो जाएंगे। आपका स्कोर कितना भी आया हो, अगर आप टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाइड नहीं करते हैं तो आप इसमें सेलेक्ट नहीं होंगे, आप डिस्क्वाली कर दिए जाएंगे, आपको सिलेक्शन लिस्ट से बाहर कर दिया जाएगा। जर्नल के लिए 7% का एरर मान्य है टाइपिंग में, जबकि अदर के लिए 10% का एरर मान्य है। इसमें ESM कैंडिडेट को भी 10% का एरर मान्य है टाइपिंग के दौरान। तो मैं आपसे बोलूँगा कि इस 45 डेज जो लगभग बचे हुए हैं आपके टाइपिंग टेस्ट के लिए, इन 45 डेज़ में आप एक्यूरेसी पर ज़्यादा ध्यान दें। स्पीड आपकी ऑटोमेटिक 45 डेज़ में बन जाएगी। आप स्पीड पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें, कोशिश करें कि एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा ख़राब न हो। हमेशा प्रैक्टिस के दौरान भी आपकी एक्यूरेसी 96 से ऊपर होनी चाहिए, ताकि टेस्ट के दौरान जो प्रेशर होता है टाइपिंग का, जो फर्स्ट टाइपिंग करते हैं उनको थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रेशर होता है, तो उस दौरान आप
कोई गड़बड़ न कर सकें। तो इसका कोई दूसरा अल्टरनेटिव चांस नहीं मिलता है। वहाँ पर भले ही आपको पहले एक डेमो टाइपिंग दी जाती है 10 मिनट के लिए, उसके बाद आपका एक्चुअल टाइपिंग कराया जाता है। तो डेमो टाइपिंग में आपका जो फर्स्ट फियर है वो दूर हो जाता है, लेकिन फिर भी आपने प्रैक्टिस बहुत अच्छे से करनी है ताकि आपका टाइपिंग टेस्ट बिल्कुल भी गड़बड़ न हो। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको टाइपिंग में किसी प्रकार की कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी, और टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए सजेस्ट करूँगा मैं सोनी टाइपिंग ट्यूटर। यह बहुत अच्छा आपका टाइपिंग सॉफ्टवेयर है, और जिसको आप टेस्ट मोड पे 10 मिनट वाले टेस्ट मोड पे लगा के कर सकते हैं, जिसमें कि आप बैक स्पेस को डिसेबल करें बैक स्पेस को, और उसमें प्रैक्टिस करें तो आपको बहुत अच्छा इसका बेनिफिट मिलेगा। तो इसको वीडियो को आज यहीं पे समाप्त करते हैं। फिर इस पर अगर कोई अपडेट होगा तो फिर दूसरा वीडियो बनाएंगे। तो मिलते हैं तब तक के लिए अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीवन का आनंद लीजिए। जय हिंद।